फ्रेंड्स, बैक बैश लीग में होबार्ट हैरिकेन्स ने मेलबर्न रेनिकेड्स को 4 विकेट से हरा दिया। बिग बैश टी20 लीग में होबार्ट हैरिकेन्स ने मेलबर्न रेनिकेड्स को 4 विकेटों से शिकस्त दे दी। मेलबर्न रेनिकेड्स के लिए खेलने वाले पाकिस्तान के स्टार खिलाड़ी मोहम्मद रिजवान 16 रन बनाकर आउट हुए। हसन खान ने 4 रन बनाने के साथ 1 विकेट हासिल की। होबार्ट में खेले गए मैच में मेलबर्न रेनिकेड्स ने होबार्ट हैरिकेन्स के खिलाफ पहले बैटिंग में 9 विकेट पर 162 रन स्कोर किए। ओलिवर पैक ने 29, जोश ब्राउन और टिम सैफर्ड ने 26 रन बनाए। विल सदरलैंड ने 17 रन स्कोर किए, जबकि पाकिस्तान के स्टार बीटर मोहम्मद रिजवान ने 16 रन बनाए। हसन खान 4 रन स्कोर कर सके। जवाब में होबार्ट हैरिकेन्स ने हदफ 19 ओवर्स में 6 विकेटों के नुकसान पर हासिल कर लिया। मैथ्यू वार्ड ने 43 और टिम वार्ड ने 30 रन बनाए। एडम जंपा ने 3 और हसन ने 1 विकेट हासिल की। फ्रेंड्स, ऐसी वीडियोस और अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।